सोहेल, हाँ मैंने रमजान के महीने में अपने फोन में रिंगटोन लगाई है, सुनेगा? सुनाओ। रोजे रखूंगा या अल्लाह तौफीक। क्या बहुत है। तुमने लगाई है? अरे और मैंने 15 दिन पहले लगा ली। सुनाओ। सुनमा। क्या बात है, बढ़िया है एकदम। भाई, तुम्हें लाइए ना। रहुवेला राजा हम तो खटिया बिछावन। तोबा तोबा तोबा, थारा मूड खराब कर दिया।